एंड नमस्कार दोस्तों, क्या हाल है? सब ठीक ही होगा। तो अपना वीडियो हम शुरू करते हैं पहले आपको बता दें कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिसका नाम है हरिओम मोबाइल ज्ञान। हम हमेशा ज्ञान के बात बताते रहते हैं, हमेशा मोबाइल की बात हम बताते रहते हैं, इसलिए हमें सब्सक्राइब कर दीजिए कि हर रोज़ मैं 2-3 वीडियो डालता रहूँगा, तो आपके वीडियो पे आ रहे आपके मोबाइल पर नोटिफिकेशन आ जाएगा। तो नोटिफिकेशन के लिए आप सब्सक्राइब कर दें और जो बेल आइकन आता है उसी को दबाएं, तभी आपके नोटिफिकेशन पहुंचेगा। और इतना मैं बता दूं कि सब्सक्राइब करने में पैसा नहीं लगेगा दोस्तों, प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा और शेयर जरूर कर दीजिएगा। आपके सहायता की बहुत ज़रूरत है मुझे, लाइक कर दीजिएगा। चलिए अपना वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आपका MI का फ़ोन नहीं है ना रेडमी का फ़ोन है, तो आप कैसे लगाएं। तो आइए शुरू करते हैं अपना वीडियो। तो सबसे पहले अपना वीडियो शुरू करते हैं हम प्ले स्टोर से। तो प्ले स्टोर में जाएंगे हम, प्ले स्टोर में जाकर लिखेंगे MI रिंगटोन। MI रिंगटोन लिख कर यहाँ पर देखिए मैं इंस्टॉल कर चुका हूँ। तो यहाँ पर आपको इंस्टॉल कर लेना है और यहाँ से ओपन कर देना है। ओपन कर देंगे तो यहाँ पर से ये देखिए, यहाँ पर बहुत सारे रिंगटोन आए रहेंगे, लेकिन आप इसमें से कोई भी कर सकते हैं। यहाँ पर देखिए iPhone का रिमिक्स है, तो देख सकते हैं, बहुत अच्छा लग रहा है ये भी। और यहाँ पर भी एक मस्त है, और यहाँ पर है MI जो मैं आपको बता रही हूँ, यहाँ पर MI का है। ये आप कोई भी मोबाइल में लगा सकते हो। तो कोई भी मोबाइल में लगाना चाहते हैं तो यहाँ पर जो नोट में यहाँ पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद ये यहाँ पर आ जाएगा। तो मेरा MI का मोबाइल है, तो इसलिए मेरा MI का रिंगटोन फिट है, इसलिए मेरा होगा नहीं। तो यहाँ पर देखिए लिख दिया है, सब उल्टा लिखता है क्योंकि नया ये ऐप है, इसलिए उल्टा लिखता हूँ, मैं नहीं कर दूँगा। तो ये देखिए यहाँ पर ये फिट कर लीजिए, नहीं तो इसमें से कोई भी आपको जो रिंगटोन पसंद है सारा उसी को है। जैसे व्हाट्सअप, इसमें कुछ सारा है, माइलेज, साउंड इफेक्ट्स, स्प्रिंग, टॉक अबाउट, द ओनली गर्ल, वंडरफुल मेलोडी, कुकू, साइकिल, डिस्टेंस, डोरेमोन, ड्रूप्स, हाफ, बहुत सारे आईसो, व्हाट्सएप मैसेज, बहुत सारे अच्छे हैं। इसलिए आप ज़रूर इस ऐप को डाउनलोड करके इसका मज़ा उठा सकते हैं। तो चलिए हमारे वीडियो को ज़रूर लाइक करिएगा दोस्तों, प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा। ये वीडियो आपको कैसा लगा? अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा एंड शेयर करना ना भूलिएगा। तो चलिए हेलो एंड नमस्कार दोस्तों, जय हिंद एंड सलाम।